ये डियर व्यूअर्स, आलू कोफ्ता जो हमने बनाया था और इसके साथ हमने रायता भी बनाया है और सैलेड, ये तो मैंने आपको दिखाया था। तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? कैसी तबीयत है आपकी? एक अदद बड़ी साइज की प्याज हमने इसमें शामिल कर दिया है। ज़रूरत कुकिंग ऑयल, आलू कोफ्ता चिकन में हम क्या करें। कुछ स्पाइसेस है, लाल मिर्च पाउडर, नमक हस्बे जायका और हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर, धनिया मसाला पाउडर, सफ़ेद ज़ीरा, ये यहाँ पे शामिल होंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट, एक अदर टमाटर है और मिर्चेस वालों की हम प्यूरी भी यहाँ पे शामिल करेंगे। 1 टेबल स्पून इस प्यूरी का यहाँ पे यूज़ करेंगे और इसके अलावा लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये हम यहाँ पे शामिल करेंगे। यहाँ पे मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दिए, आप देख सकते हैं। टमाटर यहाँ पे मैंने शामिल कर दिया है। तो पानी का छींटा मारेंगे। टोटल स्पाइसेस है, यहाँ पे शामिल करेंगे हम। दो बूंद पानी कम शामिल करेंगे। वन टेबल स्पून टोमेटो प्यूरी है या पेस्ट, जो आप इसको बोल सकते हैं। मिक्स करें। इससे आपको खाने में रंगत भी खूबसूरत आ जाती है और जायका भी अच्छा आता है। इसमें थोड़ा सा पानी मैंने शामिल किया है और इस स्टेप पे अभी मैं इसको ढकना देकर थोड़ी देर के लिए छोड़ूंगा, जब तक प्याज और टमाटर गल ना जाए।
यहाँ पे हमने होले भी बॉयल करने के लिए रख दिए हैं, पकने के लिए। ग्रीन चने, इसकी भी बहुत अच्छी सीज़न चल रही है। इसमें हम लाल मिर्च पाउडर और नमक और पानी शामिल करके इसको हमने पकने के लिए छोड़ दिया है। और दूसरी तरफ हमारा ये कोफ्ता आलू भी तैयार हो रहा है। और तीसरी तरफ हमने बॉयल पानी भी रख दिया है चावल के लिए। वाइट राइस हम इसमें बॉयल करेंगे। इसमें हम नमक शामिल करेंगे हस्बे जायका। सुपर कर्नल राइस है हमारे पास। अब इसको हम दम पे लगा रहे हैं। पेज को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक्स लगाएं, शेयर करें, फीडबैक दें। अल्लाह हाफ़िज़।